So guys, finally we are here. This is the natural habitat of the Indian roof turtles. Just amazing. It's very, very beautiful. The air is so fresh. Ye city se kafi zyada dur hai jagah. This place is called Hastinapur. I just came by, you know, I just stopped by. And I'm just roaming around aur thodi barish bhi ho gayi yahan par, and this place is just amazing. I cannot even express my feeling right now. It's very, very good. और मैंने यहाँ पर कुछ बर्ड्स देखे, द ग्रेट इंडियन सारस. दे आर एक्चुअली ब्यूटिफुल. देर इज अ ट्रायो ऑफ देम रोमिंग जस्ट अराउंड हियर एंड देर. देर जस्ट ब्यूटिफुल. This is a little frog. Very, very cute. He's very, really very cute. So I was just sitting here 2 ghante se. It's very deep. It's just awesome. My herons here. काफ़ी सारे हिरॉन्स हैं यहाँ पे और थोड़े वाइल्ड हॉर्सेस भी घूम रहे हैं यहाँ पे. इट्स रियली गुड. इट्स वेरी गुड. आई एम जस्ट गोइंग बाय और मैं एक और जगह जा रहा हूँ. आई होप वहाँ पे जिसके लिए मैं जा रहा हूँ वो मुझे मिल जाए. सो यस, लेट्स जस्ट होप फॉर द बेस्ट. कल यहाँ पर बहुत ज़्यादा तेज़ स्टॉर्म था, एक तूफान था, बहुत ज़्यादा तेज़ था वो. आई हैड टू स्टे ओवर अ प्लेस. मुझे यहाँ पर रात को रुकना पड़ा. एंड यू कैन सी दिस इज़ ब्यूटिफुल. अभी यहाँ पर सुबह के ऑलमोस्ट 6:30 अराउंड है एंड आई एम जस्ट रोमिंग अराउंड लुकिंग फॉर सम थिंग्स, डूइंग द फोटोग्राफी थिंग्स. आई जस्ट लव इट. आई ऑल्सो सॉ स्नेक पर मैं उसके पास पहुंच नहीं पाया एंड इट गॉट अवे. आई डोंट नो व्हाई बट यस. सो दिस इज़ दैट प्लेस. मैं अभी एक और जगह जाने वाला हूं जहां पर आई होप टू सी सम टर्टल्स. वो एक नेचुरल हैबिटेट है रूफ, इंडियन रूफ टर्टल्स का. सो यस, मैं अपनी फोटोग्राफी, मैं अपनी फ़ोटोज़ वीडियो के एंड में डालने वाला हूँ. सो जस्ट टेल मी इन द कॉमेंट सेक्शन बिलो हाउ आर दे. And it's just so mesmerizing here, very, very much.
So guys, finally we are here. This is the natural habitat of the Indian roof turtles. और वहाँ पर एक water bird भी है. So yes, finally we are here. I just saw 2 or 3 roof turtles जो कि मेरे को देख के एकदम चुप गए. I'm just going to search for them and I'm very very much excited. हमें यहाँ पर दिख तो रहे हैं turtles, वो ऊपर आते हैं और एकदम से डर के नीचे चले जाते हैं. बहुत ही ज़्यादा difficult हुआ है उनकी photos वगैरह लेने के लिए भी. जब मैं यहाँ पर आया था तो उनका breeding season था, तो यहाँ पर हर जगह वो बास्किंग कर रहे थे, बहुत छोटे छोटे बहुत सारे थे. और यहाँ पर एक्चुअली में अभी जो दिख रहे हैं वो सारे अडल्ट हैं, बट इट्स वंडरफुल टू सी देम. जैसे ही हम उन्हें देखते हैं और वो एकदम से हमें देख लेते हैं और वो घुस जाते हैं नीचे. बट एनीवेज, यस, लेट्स कैरी ऑन. कोई भी टर्टल नहीं दिखा, बट एक्चुअली ये जो चीज़ें होती हैं यहाँ पर, इसकी वजह से जो वाइल्ड लाइफ होती है वो काफ़ी ज़्यादा अफेक्ट होती है. एंड बिकॉज ऑफ दिस रीज़न यहाँ पर कोई भी टर्टल नहीं है. सो आई एम गोइंग टू गो दैट साइड जहाँ पर बहुत कम लोग हैं. सो लेट्स सी अगर वहाँ पर कुछ हो पाता है तो. जस्ट स्पॉटिंग द टर्टल्स, वो मेरे को देख के एकदम से छुप जाते हैं. तो एनीवेज मैं थोड़ा आगे जा रहा हूँ एक्सप्लोर करने के लिए. एंड आई जस्ट लव दिस, दिस इज सो मेस्मराइजिंग. बाय द वेज, मेरे बहुत सारे पेट्स हैं एज यू नो, और मैं इनका पेट हूँ. ये है मेरी मम्मी और मेरे पापा सामने हैं. उनको भी काफ़ी अच्छा लगता है ये नेचर एंड ऑल दैट. मुझे काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट करते हैं, सो आई एम जस्ट थैंकफुल. और ये है मेरे पापा, ही ऑल्सो सपोर्ट्स मी. It's beautiful, isn't it? It's very amazing. It's just beautiful. It's very nice. And this plant is considered very, very special for some people. This is the marijuana plant. This is the marijuana plant. Naturally, यहाँ पर ये बहुत सारे उगे हुए हैं. As you can see, मेरे पीछे पीछे हर जगह weed है. कुछ लोग I'm sure इसको देख के काफ़ी excited हो गए होंगे, but I'm not at all into this. पर ये कुछ ज़्यादा ही है यहाँ पर. जहाँ तक आप देखेंगे वहाँ पर weed ही weed है. कुछ लोगों के लिए heaven हो सकता है.
चार पाँच घंटे हो गए हैं एंड आई हैव टू लीव नाउ, क्योंकि घर पे मेरे स्नो ही थी ऐसा ऑल है और जितने भी हैं आपको पता है वो लोग, तो वो मेरा इंतज़ार कर रहे होंगे. इफ़ यू डोंट नो अबाउट माई पेट्स, चेक आउट माई अदर वीडियोज़. मेरे काफ़ी सारे पेट्स हैं. अगर आप लोगों को इंटरेस्ट है पेट्स में तो यस, एनीवेज आई एम लीविंग फ्रॉम नाउ. इट वॉज अ वंडरफुल वंडरफुल एक्सपीरियंस. दिस इज़ अ ब्यूटिफुल प्लेस. सो येस, आई डोंट हैव द वर्ड्स टू एक्सप्लेन दिस, बट येस आई एम जस्ट गोइंग टू लीव नाउ.